सभी को राम राम भाइयों। चेक आउट चला जाए भटकने कहीं तो चाबी ले लूं। डेडपुल की चाबी चलो। वार्निंग बहुत देते हैं लेकिन देखो कितना जो लोगों का दिन खत्म होने पर चाबी दो सौ तुम किधर जा रहे पार। तो गाइस अब हम जा रहे हैं दादू के दोस्त के मंडल के इधर। दादू को एक बार जूम करिया जाए। दादू बताएंगे आपको धोखा धोखा कर मैं को नहीं पता गाइस। साउंड देखने जा रहे हाँ, क्या चमक रहा है क्या चमक रहा है लौंडा है। देखो अब ये इसको गाड़ी देने से सबकी गांड फट रही है पता क्यों। लेकिन ये कौन उठाता है इसको दादा गाड़ी देने का इसको कौन उठाता है। आंटी कौन सी आंटी किरण आंटी ओ भाई मेरा भी वाहन लेके मेरा बड़ा वाहन आ गया। बड़ा भाई इसको बोलते साउंड प्रूफ। हम लोग भी है भाई इनकी गाड़ी सही तो चला जाए साउंड दिखाता है एक लाइन भाई लोग विसर्जन वैसे कल है लेकिन जा रहे हैं हम लोग आज ही साउंड देखते हैं। हमें इधर आज सब अलग अलग टेस्टिंग दे रहे हैं जैसे कि आदि की भी टेस्टिंग चालू है। हम लोग अभी जा रहे दूसरा साउंड देखने। एक साउंड का वीडियो पहले निकल लिया था उसका वो दिखा दूंगा वीडियो में देखते रहना। दोनों साउंड के एक साथ डालूंगा आगे पीछे देखते रहना। ब्रेक दबा तो दोस्तों अभी हमने बहुत साउंड देखे दो बहुत नहीं मतलब दो देखे दो में पैसा वसूल मजा आ गया। अभी एक साउंड बाकी दिखा तो पार्क भाई को घर पे छोड़ देते हैं। हम घर पे जाते हैं हमारे माता जी का फोन छोड़ के फिर तुमको दिखाता आगे चलो पार्क हम लोग इतना भटके अभी वो आज ही पढ़ी की वजह से आना पड़ा उसको थोड़ा अभी चार अभी तुमको सब दिखाता नहीं दिखा सकता भाई उधर बंद कर दिया। चलो भाई ये भाई ये कितना बजे क्या बताओ अभी टाइम भी बताने में सर मार रहे हैं 11:30 बज गया। अब तक ब्लॉग ही बनाते रहेगा भाई तुम्हारे लिए बस। तो भाई लोग इसी तरह आज का ब्लॉग समाप्त करते हुए बहुत परेशान हो गया। दोनों पैर दर्द कर रहा है आदि का मुंह दर्द कर रहा है मतलब सर दर्द कर रहा है पर्सनली बहुत भाई शरीर दर्द हो गया। आप मिलेंगे अगले ब्लॉग में। तो काफ़ी इधर तो बकचोदी कर रहे लोग ये मतलब कल विसर्जन आज से गाड़ी इधर भी इधर भी रुके इधर भी एक शॉप